चलिए दोस्तों, आज हम आपको जोलो ERA2X फोन को ओपन करके दिखाएंगे कि इसको किस तरह से आप रिपेयरिंग कर सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। दिखा देते हैं कि इसमें सभी चीज़ वर्क कर रहे हैं, स्पीकर माइक वगैरह। जैसे ये टच इसकी है, ये देखिए ये वर्क कर रही है, ये फिंगरप्रिंट वर्क कर रहा है इसका। ये देखिए इसके स्पीकर वगैरह दिखा देते हैं आपको। नहीं आ रही है ना बात। चलिए तो हम इसको रिपेयरिंग करते हैं कि कैसे इसको रिपेयरिंग करना है। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आती है तो इससे सबसे पहले तो इसको ऑफ कर देते हैं। जब तक ये होता है हम इसके बैक पैनल को खोल लेते हैं। इसकी बैटरी वगैरह निकाल देते हैं। इसके आपको एक स्क्रू खोलने के लिए रिक्वायरमेंट होगी, वो आप अपनी मर्जी से दो डाल सकते हो। आप इसके सभी स्क्रू को खोल लीजिए। आप इस जिससे आप सभी प्रकार की इसकी रिपेयरिंग कर सकते हो। माइक वगैरह, जैक वगैरह, चार्जिंग जैक, ऑडियो जैक, डिस्प्ले चेंज करना, सब कुछ कर सकते हो। देखते रहिए आप। इससे पहले तो आपको इसके सभी स्क्रू को खोलना पड़ेगा जो इस फोन के अंदर लगे हैं। देख लीजिए कोई रहता नहीं है। इसके सभी स्क्रू खोलने के बाद आपको इसको कहीं से स्पेस बना के इसको उठाना होगा। इससे मैं देखता हूँ कि कहीं से स्पेस इसमें बन रहा है। जैसे ये यहाँ से बन रहा है इसमें। ज़रा ध्यान से करना, कहीं डिस्प्ले वगैरह ना टूट जाए। मैं इसका प्रयोग करता हूँ। एक बार उठने के बाद तो कोई डर नहीं रहता, कम ही चांस होते हैं। बस धीरे धीरे ही उठाना, आपको ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी। अगर जल्दबाजी की तो नुकसान आती का होगा। ये लीजिए, इसके बाद मैंने ओपन कर दिया है। ये है इसका स्पीकर, ये फ्लैश लाइट। चलिए देखते हैं इसके अंदर। ये है कैमरा, ये ऑडियो जैक, सिम ट्रे, फिंगरप्रिंट, माइक वगैरह। चलिए फिर इसके स्पेयर पार्ट को भी उठाते हैं।
स्माइल वगैरह को यहाँ से आप हटा के इसको चेंज कर सकते हो। ये डिस्प्ले है, इसको यहाँ से चेंज करना पड़ेगा। अगर आपको डिस्प्ले चेंज करना है तो एसएमडी मशीन से इसको यहाँ से हिट करके ने और वाइप से इसको उठाना पड़ेगा धीरे धीरे। ये तो आगे इसको ओपन करते हैं। अगर आपको जैक वगैरह ऑडियो जैक वगैरह वर्क नहीं करते, उसको चेंज करना हो तो सबसे पहले तो हम इसके अंदर जो स्क्रू उसको खोल देते हैं। चलिए, इसमें कोई स्क्रू वगैरह तो नहीं दिखाई दे रहा। ये उठ गया है। ये कह रहा है कि ये जो है एक पत्ता लगा हुआ है इसका, इसको हटा लेते हैं। ये कैमरा इसको यहाँ से आप कैमरे को भी अलग कर सकते हो। ये फिंगरप्रिंट को भी आप अलग कर सकते हो। अगर आपका फिंगरप्रिंट वर्क नहीं करता है तो ये इसका पत्ते को यहाँ से उठा के इसको कर सकते हो। ये आपका कैमरा, ये देख लीजिए, ये है आपका कैमरा। इसको यहाँ से हटा सकते हो। चलिए, मैं आपको ये भी हटा के दिखा देता हूँ। ये आईसी वगैरह है, ये सिम, ये बैटरी का जैक है। इसको आप यहाँ से लगा सकते हो, हटा सकते हो, इसको हटा के लगा सकते हो, इसको हटा के लगा सकते हो। और बात आती है ऑडियो जैक की। ये है ऑडियो जैक, इसको भी आप हटा के लगा सकते हो। बात करते हैं डिस्प्ले रिपेयरिंग की। ये जो है, ये मैं दिखा देता हूँ। ये है ईयरफोन का स्पीकर, इसको वापस डाल देते हैं। अगर आपको मैंने बताया डिस्प्ले वगैरह की चेंजिंग करनी है तो आप इसको यहाँ से हीट करके एसएमडी से और वाइप से उठा के इसको रिपेयरिंग कर सकते हो। ये तो फिर इसको आगे से कर देते हैं, फिर आपको पीछे से खोल के दिखाते हैं। चलिए, पहले ये लगाना रहेगा कैमरा और इसका ये कवर, इसको भी लगा देते हैं। चलिए, ये सब लग गया है। इसके बाद रहते हैं ये दो चीज़ और लगाना। चलिए, इसके बाद इसको लगाते हैं।
रही है इसकी। ये जरा थोड़ा सही नहीं लग पाया, इसको थोड़ा अंदर डाल देते हैं। चलिए लग गया। इसके बाद दिखाते हैं आपको यहाँ से बैक में से कैसे आपको इसको चेंज करना है। इसको उठा दीजिए। ये वैसे पे ही चिपका हुआ है, इसको यहाँ से हिट मार के उठा सकते हो, इसको उठा सकते हैं। जैसे ये उठाना है तो इसको यहाँ से इसको यहाँ से ऐसे निकालना पड़ेगा और तभी ये ऊपर उठ पाएगा। चलिए तो ये आपको दिखा दिया, यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं। चलिए तो फिर इसको करते हैं बंद। इस तरह से आप अपने फ़ोन के हर पार्ट्स वगैरह को घर पर ही रिपेयरिंग कर सकते हो, जिससे आपको बाहर कहीं रिपेयरिंग के लिए नहीं जाना पड़ेगा। बस आपके पास जो चीज़ आपके फ़ोन की ख़राब है वो होनी चाहिए। इसलिए हम स्क्रू को बाद में बंद कर देंगे, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा अगर इसमें टाइम लगाएगा तो हम। चलिए फ़ोन को स्टार्ट करके आपको दिखा देते हैं। ये लीजिए। चलिए तो ये ऑन हो गया। चलो दिखाते हैं आपको। जैसे ये हमारे पैटर्न लॉक लगाया हुआ था, ये पावर की बटन है और ये फिंगरप्रिंट है। ये देखिए वर्क कर रहा है। ये पावर की और नेगेटिव की, और आपको दिखा देते हैं कि स्पीकर भी वर्क कर रहा है नहीं कर रहा। लगता है नेट स्लो हो गया मेरा। फिलहाल मैंने इसके अंदर पे इसकी वीडियो वगैरह नहीं डाली हुई है, जिससे ये क्या पता। देखिए बिल्कुल वर्क कर रहा है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। सब्सक्राइब बटन आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन से पहले मिल जाएगा। थैंक यू।